इसको यहीं फेंक दो सरोज भाई, जुलैन भाई, जुलैन भाई यार, हाँ यही करो, आवाम को हटवा दो। अरे बेटा भागा है ना, है तो ये हाथ से खींच ले। अबे ये तो हाथ से बाहर गया। मेरे को तो दे दो ऊपर की जगह। भाई सलमान भाई की गाड़ी बात डंडा मत दिखाना। किसलिए लाए हो? हाँ पिछली दफा वाली याद है, तो गटर में भी गई थी। अबे शाम को बुला लो यार। और मचाओ, जानवर बचाओ, सारा रेस्ट तो दूसरी भी चली जाएगी। उनको बोलना घर से बाहर ना आ जाए। भाई उठाओ काम की चीजें। घुसने के लिए नहीं, अबे पीछे खंबा भी टूटा हुआ भाई। यार अब तो गिर गया यार, अब तो टांग में रस्सी आ गई, अब तो गिर गया। अरे जुलैन मैंने नियत चेंज कर दी थी। गया बेरिया, वो गया बेरिया तो सर पीछे हटिया, सर सर पीछे हटिया भाई, पास बोल देगा ये मुझे लग रहा।
नहीं तोड़ देगा, बैरियर तोड़ देगा, ऊपर गया तो बैरियर तोड़ देगा। क्या कर रहा है? आप एक रुक जा। थोड़ी ध्यान रखना अपने पीछे। साथ उन्नी कसम से चलिए मुझे लग रहा है ये तो उखाड़ ही देगा ये पक्का। इसके आगे पीछे घूम रहे हैं ना, उसके आगे पीछे घूम रहे हैं जब भी कोई इधर उधर भाग रहा है। एक बंदा डालेगा तो सीधा हो जाएगा। एक बंदा डाले आराम से, ज्यादा शोर है ना, बंदे डर रहा है। सर पे क्या हुआ? एक काम करो, किसी बच्चे को भेजो। अबे वो उसका निशान है मोरे के रंग का। सर पे ये ना माथे पे बोल रहा है ना, यहाँ पे बोल रहा हूँ, सिंह की तरफ। टांग खींचो। महमूद भाई सामने गली में बाइक खड़ी कर लो, पागल हुआ हुआ होता है। नहीं जाता। थोड़े पीछे हो जाओ। भाई उसवा का अगर रस्सी बांध के गिरा ले लेना तो आज ये देखने नहीं मिलता। उस टाइम के भी नहीं मान में, वो उस टाइम पे ही डरा हुआ बाहर आया था। गलत कर रहा है, घर के सामने गिरा देना चाहिए। ये बांधने देते मुझे घर के नीचे ठंडा हो जाता 5 मिनट में, वो अपने घर की अपनी जगह पे जाके वैसे ही ठंडा हो जाता, फिर भले आधे घंटे बाद निकाल के ले आते हो। भाई को जगह पे ले जाओ। हाँ अभी आने दे
यहाँ पे तो शूट करवा रहे हैं वहाँ तो लोग। अबे जरार भाई वाले आईफोन से करवा रहे हैं। मैंने बोला था ये खाली रस्सियों इसकी बांध दो पहले, मैं बोला पैर बांध दे इसके खाली के। हेलो गाइस, इसने क्या उधम मचाया है। अबे पूरा नाचा, ये देख ना, सब उड़ा के घुसेड़ दिया उसको दीवार में। हाँ ना, अबे मैं वीडियो बना रहा हूँ। विशाल ये वीडियो बना सेंड करना। अबे भाई जिलैंड भाई क्या लिया है? जिलैंड भाई भाई किसी ने टांग तोड़ी है, इसका मतलब सही तोड़ी है इसने। दूर हो गया, दूर हो गया। अबे असल लोग शूट करवाने डाले से, वो देखना जरार भाई वाला। छोड़ अभी सीन नहीं पूरी बनाई है तुमने? नहीं बाप शुरू भागते हुए उसके बाद बनाएंगे। इसके पास है पूरी, उससे पहले की है मेरे पास। उससे पहले की मेरे पास जो निकल गया, वहां से निकल गया।